हाय फ्रेंड्स, मैं आबिद अंसारी। आप देख रहे हो स्टार बॉडी वर्क्स। ये फोर्ड फिगो है और इसका बार बार इग्निशन फ्यूज उड़ जा रहा है। तो इग्निशन फ्यूज उड़ने के कारण किधर तो वायर वगैरह इसका शॉर्ट है। तो हम इसका डैशबोर्ड ओपन करेंगे और देखेंगे कहाँ पे वायर शॉर्ट हो रहा है इसका। ये देख सकते हैं, मैं इग्निशन ऑन कर रहा हूँ। इग्निशन ऑन कर दिया पर मीटर में लाइट नहीं आया। मीटर में कोई भी लाइट शो नहीं कर रहा है। इग्निशन इसका ऑन हो रहा ही नहीं। तो मैंने इसको चेक करा। इसमें से एक फ्यूज उड़ रहा है बार बार। ये इग्निशन फ्यूज है 15 एम्पेयर का। आप देख सकते हैं मेरे पास तीन फ्यूज है। ये तार भी मार के इसमें लगा रहे थे बार बार, पर फिर से वो फ्यूज उड़ जा रहा था बार बार। तो हम डैशबोर्ड खोलेंगे और देखेंगे किधर शॉर्ट है इसका वायरिंग। और डैशबोर्ड खोलने के बाद में देख सकते हैं ये वायरिंग इसका पूरा चिटक गया है हीट होकर के। तो ये वायर इसका बॉडी शॉर्ट वायर था, बॉडी में शॉर्ट हो रहा था। और यहाँ से डिस्कनेक्ट करने के बाद में फ्यूज नहीं उड़ता था। ये देख सकते हैं इग्निशन का वायर है। तो मैं यहाँ से डिस्कनेक्ट जब कर देता था तो फ्यूज नहीं उड़ता था और गाड़ी भी चालू हो जाता था, लेकिन इसका बाकी का फंक्शन बंद हो जाता था। स्कैनिंग आप देख सकते हैं, ये स्कैनिंग कपलर है, ये डायग्नोस्टिक कपलर है और ये वायर इसमें आया है। तो ये वायर इधर शॉर्ट था, देख सकते हैं ये वायर शॉर्ट था। ये बॉडी में शॉर्ट होकर के इसका फ्यूज बार बार उड़ा दे रहा था। तो ये पूरा वायर जल चुका है, यहाँ से लेकर के फ्यूज बॉक्स तक जल चुका है इसका वायर। ये देख सकते हैं, ये फ्यूज बॉक्स में वायर गया है और पूरा वायर पिघल गया है। तो ये वायर पूरा रिप्लेस करना पड़ेगा मुझे। और ये देख सकते हैं, ये फ्यूज बॉक्स है इसका, उड़ जा रहा था। तो अभी इसको फिलहाल इसको वायर लगाया गया है, क्योंकि 5-6 फ्यूज तो हमारा जा चुका था। तो अभी वायर लगा करके काम चला रहे थे हम, लेकिन फिर भी बार बार उड़ जा रहा था। और वायर लगाने की वजह से ये वायर भी शॉर्ट हो गया ज़्यादा, वायर का ये करने की वजह से। और ये इसका ये देख सकते हैं, इसमें ये वाला है इग्निशन फ्यूज 15 एम्पेयर का है। ये 15 एम्पेयर का जो दिख रहा है F30, ये इग्निशन फ्यूज का है। तो वो फ्यूज बार बार जा रहा था, इसके लिए मुझे पूरा खोलना पड़ा। और फोल्ड तो मिल गया है। इसका वायर शॉर्ट होने की वजह से, बॉडी शॉर्ट होने की वजह से बार बार फ्यूज जा रहा था। तो हम करेंगे इसका पूरा वायरिंग और वापस से एक बार चालू करके देख लेंगे। ये देख सकते हैं, इसका वायरिंग रिप्लेस कर रहे हैं हम। जो वायर इसका शॉर्ट हो गया है वायर रिप्लेस कर दे रहे, और अच्छी तरह से इसका वायरिंग टेप मार देंगे और डैशबोर्ड वगैरह फिटिंग करके एक बार स्टार्ट करके चेक कर लेंगे वापस से फ्यूज उड़ रहा है कि नहीं। प्रॉब्लम तो सॉल्व होना चाहिए, क्योंकि फॉल्ट तो मुझे मिल गया था यहाँ पे जो शॉर्ट हो रहा था, बॉडी शॉर्ट। तो वहाँ से हम दूसरा वायर रिप्लेस कर दे रहे और चालू है हमारा काम बाकी का। हमारा टोटल वायरिंग का काम हो गया है, थोड़ा सा सिर्फ टेप मारना रह गया है, बाकी पूरी वायरिंग का काम हो गया है। पूरा वायरिंग को टेप वगैरह मार दिए हैं। अभी इसका डैशबोर्ड फिटिंग करेंगे और एक बार फिर से चेक कर लेंगे फ्यूज लगा करके। तो हमारा टोटल वायरिंग का काम हो गया है, देख सकते हैं पूरा वायरिंग का काम हो गया है। अभी एक बार इग्निशन ऑन करेंगे। पहले इग्निशन ऑन करते बार इसका फ्यूज, इग्निशन का फ्यूज उड़ जाता था। तो इग्निशन ऑन हो गया है, फ्यूज तो नहीं उड़ा है। तो जैसे इग्निशन ऑन करते बराबर इसका मीटर में जितने भी लाइट है वो चला जाता था। अभी इसको स्टार्ट करके देखेंगे। तो देख सकते हैं हमारा गाड़ी भी स्टार्ट हो गया है। वायरिंग का जो भी प्रॉब्लम था शॉर्ट सर्किट का वो हमने कर दिया है। अभी इसका डैशबोर्ड फिटिंग करेंगे
इसका पूरा डैशबोर्ड वगैरह फिटिंग हो गया है। और फिर से हम एक बार स्टार्ट करेंगे इसको। इग्निशन भी ऑन हो रहा है, फ्यूज तो नहीं उड़ा इसका। गाड़ी भी स्टार्ट हो गया हमारा। तो फाइनल इसका वायरिंग का जो भी काम था वो हो गया है। अब देख सकते गाड़ी भी स्टार्ट है। तो फ्रेंड्स, मेरा वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।